अरे भाई इतना प्रो स्कोर। भाई क्या आप मेरे साथ एक गेम खेल सकते हो? हाँ भाई चलो खेलते हैं। भाई पर मैं तो नूब हूँ। अरे भाई कोई प्रो या नूब नहीं होता। तो क्या भाई सब बॉट होते हैं क्या? अरे भाई नहीं। अरे भाई मतलब देखो सब। हाँ भाई देख रहा हूँ, अंधा नहीं हूँ मैं। अबे भाई तू पूरी बात तो पूरी करने दे यार। अच्छा सॉरी सॉरी भाई, बोलो। देखो भाई सब प्रो प्लेयर एक दिन नूब हुआ करते थे और मैं प्रो नूब किसी को नहीं बोलता, मैं सबके साथ खेलता हूँ भाई। तो भाई आप मेरे साथ अभी खेलोगे? हाँ भाई। थैंक यू भाई। डायमंड और कुछ चाहिए